मंडे अक्टूबर 24 2022 है और ये सामान आया हुआ है। ये इसमें बिस्किट हैं और टक हैं, टक बिस्किट वगैरह, ये सारे पानी की बोतलें और खतीजा ताहिरा फाउंडेशन का यहाँ पर फ्री मेडिकल कैंप भी लगा हुआ है। ये आज हम आए हुए हैं टेंट सिटी और ये आपको मैं एक और दफ़ा तारीख दिखा देता हूँ, ये आप देख लें। और यहाँ पर इमाम बारगाह भी बन रहा है, मैं आपको उसकी भी अलम की दिखाता हूँ। देखें अलम है और ये टेंट सिटी यहाँ पे इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है। बच्चों के पैरों में सुराख हैं, बच्चे नंगे पैर हैं। अभी हमने चप्पलों का इंतज़ाम किया है, देख सकते हैं। कल परसों तक यहाँ पे चप्पलें आ जाएंगी। लाइट हाउस से हमने ख़रीदी हैं खतीजा ताहिरा फाउंडेशन ने और यहाँ पर फ्री मेडिकल कैंप भी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये सारी मेडिसिन हैं और ये सारे यहाँ पे पेशेंट हैं। अभी तो काफ़ी ज़्यादा हम जा चुके हैं जो जिनके हमने देख लिया है और ये देखी जा रही हैं इनको। पानी भलो हम पानी नहीं